In the last lecture, we have gone through the different data models and we have discussed few of them like star schema, okay, snowflake schema. These schemas are very important, okay. Now, I hope those topics are clear to you. Coming to the next point, today we are going to discuss data queue. Now look at this figure, a concept, hierarchy, dimension, location. Location ka kya dimension, kaise hum isko organize kar sakte hain, please have a look at this figure. See, all, considering all the countries, then we have Europe and North America, right? Then under Europe we have say Germany, then Spain. And under Germany, we may have Frankfurt, okay. Similarly, North America side, you will see that Canada, Mexico. Then under the Canada, you may have the region like Vancouver and Toronto. Then, okay, so then the last, this is indicating actually offices. So you have seen that all means all the regions, then divided into different regions. Europe and America, and America also we have North America, then country, okay, then city, then office. This is actually known as hierarchy because we are following a kind of hierarchy. So root level we have all, then we have region, then we have country, then we have city, then finally we have office. So this is a concept hierarchy regarding dimensions and location. Now, we consider three categories with respect to data cube measures. First one is distributive. If the result derived by applying the function to n aggregate values is the same as that derived by applying the function on all data without partitioning, then that will be known as distributive. Iska kya matlab hai? Aap sabhi ko ek सब कंसीडर कर रहे हो और उसके बाद ये वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हो, ठीक है, और इसको पार्टीशन करके वैल्यू कैलकुलेट करके आफ्टर ऑल उसका ओवरऑल वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हो, तो अल्टीमेटली आपका वैल्यू जो है सेम रहेगा, देन इसको हम कहेंगे क्या, डिस्ट्रीब्यूटिव. लेट मी गिव यू एन एग्जाम्पल. समेशन, सपोज थ्री कॉलम्स है, हर एक का समेशन निकाल के बाद में सम करो, आपका एक ही वैल्यू आएगा, या तो सबको एक साथ कंसीडर करके सम करो तो आपका वैल्यू सेम होगा, दैट इज डिस्ट्रीब्यूटिव. ओके, लाइक द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी दैट वी हैव इन आवर डिस्क्रीट मैथमेटिक्स, ठीक है. देन नेक्स्ट वी हैव अलजेब्रिक. अलजेब्रिक मीन्स इफ इट कैन बी कंप्यूटेड बाय एन अलजेब्रिक फंक्शन विथ एम आर्गुमेंट्स, where m is a bounded integer, of course, each of which is obtained by applying a distributive aggregate function. Hum agar value calculate karne ke liye koi agar function use kar paye to us type ke jo function rahega, us type ka jo measures rahega, data cube measure, usko hum bolenge kya, algebraic, theek hai. Jaise humne abhi calculate kiya average, suppose minimum nikal raha hu hum n items ka, स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल रहे हो, क्योंकि ये सब जो है कुछ फंक्शंस हैं जिसके जरिए आप कैलकुलेट कर रहे हो. सो दिस टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूटिव एग्रीगेशन फंक्शन, एग्रीगेट फंक्शन यूज, सो दैट्स व्हाई दिस इज नोन एज अलजेब्रिक. देन वी हैव होलिस्टिक. देयर इज नो कॉन्स्टेंट बाउंड ऑन द स्टोरेज साइज नीडेड टू डिस्क्राइब ए सब एग्रीगेट, ठीक है. जैसे आपका मेडियन है, मोड है, रैंक है, ठीक है. आप मेडियन क्या होगा, सपोज मैंने आपको एन डेटा पॉइंट्स दिया, सॉरी डेटा पॉइंट दिया, आई हैव गिवन यू एन डेटा पॉइंट्स एंड आई आस्क यू कैलकुलेट द मेडियन वैल्यू, तो
मुझे कितना पॉइंट्स मिलेगा. कैन यू टेल मी, कैन क्रिश्चियन एनी ऑफ दी ऑफ यू टेल मी दैट इफ आई आस्क यू टू कैलकुलेट ऑफ मेडियन ऑफ एन डेटा पॉइंट्स देन व्हाट विल गेट एज ए रिजल्ट, हाउ मेनी पॉइंट्स वी गेट एज ए रिजल्ट. कोई बता सकते हैं आप लोगों में से कोई? प्लीज if I am audible then please give response. question samajh mein aa gaya main kya pooch raha hu sir? ha boliye sir, can you repeat the question sir? yeah raju main ye pooch raha hu ki aapko n data points diya gaya hai, aapko bola gaya hai ki aap uska median calculate karke do, theek hai? to uska output jo bhi milega wo kitna milega, कितना मिलेगा मतलब जब हम डेटा की बात कर रहे हैं ऑब्वियसली डेटा पॉइंट्स में होगा वो, तो वो कितने हो गए? नाउ अगेन रिपीटिंग द क्वेश्चंस, सपोज यू हैव एन डेटा पॉइंट, यू हैव टू फाइंड आउट द मीडियन, देन एज ए रिजल्ट हाउ मेनी डेटा पॉइंट्स यू विल गेट. सर समेशन ऑफ एन डिवाइडेड बाय एन, समेशन ऑफ एन डिवाइडेड बाय एन, तो वो तो आपका एवरेज आ जाएगा, राइट? यस सर. नहीं मैं आप लोगों को क्वेश्चन ये नहीं पूछ रहा हूँ कि आप एवरेज कैलकुलेट क्या कैसे करो या मीडियन कैसे करो. मैं जानता हूँ कि आप लोग ये सारे चीज़ जानते हो. मैं ये सीधी सी क्वेश्चन, सीधा सा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि आप जब कैलकुलेट करोगे कितना आउटपुट मिलेगा, कितने डेटा पॉइंट्स आपको आउटपुट मिलेगा, एक से दस? I hope you are not getting my question. I am repeating the question once again. मैं क्वेश्चन को एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, फिर आप अच्छे से सुनिएगा और बताना, ठीक है? N डेटा पॉइंट्स आपके पास हैं, आपको बोला गया है आप मीडियन कैलकुलेट करो, तो एज ए रिजल्ट कि कुछ तो आउटपुट. मैं ये नहीं पूछ रहा हूँ कि मीडियन कैलकुलेट करके मुझे मीडियन का वैल्यू बताओ, मैं ये पूछ रहा हूँ जब आप ये करोगे तो कितने डेटा पॉइंट्स रिजल्ट मिलेगा आपको. How many data points you will get as a result of finding out the median of n data points? Please. Sir, one. So one to sir, आपका odd के लिए हो जाएगा. And sir, even के लिए हम लोग two मिलता है ना sir point. Two मिलता है. तो overall मुझे output ये बताओ कि कितने मिलेगा. One sir. Okay. ठीक है, सब लोग मान रहे हो कि वन मिल रहा है ना? आर यू गेटिंग मी? यस सर. तो ये क्या इनफिनिट नंबर मिल रहा है आपको? इसको क्या स्टोर करने के लिए आपको बहुत ज्यादा स्टोरेज स्पेस की जरूरत पड़ेगी? नहीं सर. नो. ओके. नो, दैट अमाउंट यू आर यूजिंग दैट इज सफिशिएंट एनफ. ओके, देयर इज नो सम मींस infinite space that you are going to need. So this type of function if you apply like median nikala, apne mode nikala, then rank nikala, so they will fall under holistic approach. Getting me? Distributive mein aapne dekha kya hai, aap ek ek karke baad mein nikalo answer, aur ya to sabko consider karke summation nikalo, jo bhi aap function use kar rahe ho nikalo, answer kya milega same. एलजेब्रिक में आप क्या कर रहे हो, कुछ फंक्शंस हैं जो अप्लाई कर पा रहे हो, डिस्ट्रीब्यूटिव एग्रीगेट फंक्शंस आप अप्लाई कर रहे हो. होलिस्टिक में आपने ये देखा कि देयर इज नो कांस्टेंट बाउंड ऑन द स्टोरेज साइज नीडेड टू डिस्क्राइब ए सब एग्रीगेट. सो दीज आर द डेटा क्यूब मेथड्स वी आर कंसीडरिंग थ्री कैटेगरीज. सो लेट फर्स्ट कम टू दैट. अगेन यू कैन सी इफ यू आर मेंटेनिंग अ डेटा वेयरहाउस, यू कैन हैव अ लुक ऑन द डेटा इन दिस वे. यहाँ पे आपको डायमेंशन बताएगा, जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे मैं अलग अलग चीज कंसीडर कर रहा हूँ, माउस के कर्सर को देखना, ठीक है? प्रोडक्ट रीजन लाइक दिस, ठीक है? क्यूब्स आपको दिखाई देगा, तो ओवरऑल आपको एक हायरकी मिल जाएगा, जो हायरकी मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था. ये हायरकी सबको समझ में आ गया था राजू? ये समझ में आया था आप सभी को? समझ में आ गया था अंकित, जयता, कश्यपी, ऑल ऑफ यू गॉट दिस हायरकी और नॉट? यस सर. यस सर. Yes, sir. ठीक है, तो जब भी आप क्लिक करोगे यहाँ पे तो आपको ऐसा एक हायरार्की मिलेगा. जैसे आप डे का देखो,
डे में हम कैसे डिवाइड कर सकते हैं, मंथ, ओके, क्वार्टर, वीक, ये सारे चीज टाइम के अंदर आ रहे हैं, आपका ओवरऑल जो रूट में आपका ईयर है, ठीक है। तो इस टाइप का हायरार्की के जरिए आपको वो रिप्रेजेंट करके बता देंगे कि कैसे आपका डाटा स्टोर हो रहा है डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशन। बट उससे अच्छा और एक चीज है, उसको हम बोलते हैं क्यू, व्हाट आई हैव सेड, क्यू, ठीक है। आर यू गेटिंग मी? सो नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द क्यू। क्यूब तो सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है, बनाया भी होगा। सो दैट इज एक्चुअली द मल्टी डायमेंशनल डाटा व्यू विथ रेस्पेक्ट टू द टावर हाउस। सी, ये दिखाई दे रहे हैं आप सभी को, मंथ, प्रोडक्ट, रीजन। सो व्हाट वी हैव कंसीडर्ड डायमेंशंस हियर, प्रोडक्ट, लोकेशन, टाइम। देन इफ वी सॉ सम हायरार्किकल समराइजेशन पाथ, देन यू विल सी दैट industry category product, region country city office, year quarter month week day. So this type of hierarchical summarized plot you will obtain from that cube. Isse ek baar dekho, a simple data cube. Now I'll pause for 1 or 2 minutes. I want you to look at the cube very carefully, then you will tell me whether you can analyze that cube or not. इस क्यूब को एक बार अच्छे से देखो आप लोग, मैं 1 से 2 मिनट का टाइम दे रहा हूँ, उसके बाद बताओ कि कैसे हम एनालाइज करेंगे इसको। Well, now can you tell me how we can analyze this data cube? How we'll view the data in this data cube? कोई बता सकते हो आप लोगों में से? Okay, so let me explain it for you. See, we are considering, say, this country as a dimension, this date as one more dimension, this product as a dimension. ठीक है, इस साइड जो आपको दिखाई दे रहा है, वर्ड क्वार्टर, सेकेंड क्वार्टर, थर्ड क्वार्टर, फोर्थ क्वार्टर, ये डेट के बारे में हम बोल रहे हैं, राइट। सिमिलरली प्रोडक्ट, डिफरेंट प्रोडक्ट्स यू मे हैव लाइक टीवी, पीसी, वीसीआर, ओके, शाम को छोड़ो, शाम मतलब हम उसका एग्रीगेट निकाल रहे हैं, ठीक है। ओवरऑल इस साइड आप देखो यूएसए, कनाडा, मैक्सिको, ये क्या है, कंट्री है। तो आप यहाँ में से कोई भी एक क्यूब उठाओ, ये वाला क्यूब आपने उठाया, तो ये किसके अकॉर्डिंग पड़ रहा है, यूएसए, द रीजन विल बी यूएसए। किस क्वार्टर की हम बात कर रहे हैं, थर्ड क्वार्टर, राइट, आपको दिखाई दे रहा है ना माउस का कर्सर जहां पे है, ठीक है। और ये कौन सा प्रोडक्ट की हम बात कर रहे हैं, पीसी। सो दिस पार्टिकुलर सब क्यूब विल गिव यू इंफॉर्मेशन अबाउट दैट प्रोडक्ट पीसी विथ रेस्पेक्ट टू द डेट, थर्ड क्वार्टर, एंड विथ रिस्पेक्ट टू द रीजन USA, right? Now tell me whether this view that how we will go for analyzing the data in the data cube, is this clear to you or not? Yes, sir. Yes. So, आप यहाँ पे आपको साम दिखा रहे हैं. साम is nothing else but ये सारे चीजों का समेशन आप निकाल रहे हो, ठीक है। वो जो हमने अभी फंक्शंस पढ़ा था, ठीक है, एल्जेब्रिक फंक्शंस का समेशन है, होलिस्टिक, डिस्ट्रीब्यूटिव, तो डिस्ट्रीब्यूट में आप समेशन क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो। तो ये दीज आर द साम्स एक्चुअली, नथिंग एल्स। बच्चों हम डायमेंशंस की बात कर रहे हैं, ये कंट्री, स्टेट एंड प्रोडक्ट, दीज आर द थ्री डायमेंशंस, राइट। नाउ आप इस क्यूब का क्यूबॉइड व्यू देखेंगे, वी विल गोइंग
to have a look of the cuboid with respect to Q. Now, before that, I want to know from you, what is the difference between cube and cuboid? A cube or cuboid ke bich kya difference hai? Koi bata sakte hai mujhe? सर क्यूब में आपका हर एक फेस का इक्वल साइज होता है सर, लेकिन क्यूबॉइड में आपका एक साइड मतलब लंबा होता है सर, जस्ट लाइक रेक्टेंगुलर आपका, बस उसको 3D में प्लॉट किया सर. वेरी गुड सर, दैट इज द करेक्ट आंसर. ओके, तो क्यूब ऑब्वियसली ऑल साइड्स आर लाइक काइंड ऑफ स्क्वायर, बट कंसीडरिंग द वन मोर डायमेंशन देयर, राइट? क्यूबॉइड द साइड विल बी लाइक रेक्टेंगुलर, नॉट सेम. जैसा अभी राजू ने कहा, आंसर बिल्कुल सही बताया है. आई होप दैट यू अदर गाइस आल्सो नो अबाउट इट, आप सभी को पता है. सो लेट कम्स द क्यूबॉइड करेस्पॉन्डिंग टू दिस क्यूब. ठीक है, तो मैं पहले बताना चाहूंगा, जो मैंने अभी पहले एक्सप्लेन भी किया था कि जीरो डायमेंशन शीट, यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, अपेक्स. आई थिंक यू गाइस रिकॉल दैट आई हैव ऑलरेडी आस्क्ड वन क्वेश्चन विद रेस्पेक्ट टू दैट. ठीक है, तो ऑल then product, date, country, one dimension keyboard. Then now we are combining two at a time, say product and date, in dono ka information chart mein dekh rahe hain. To ye kya ho gaya, product data, then product country, then date country. So that will be our 2D cuboid. Now suppose I am considering all the dimension together, all the dimension, in this case there are three dimensions, so that will be what, product, date and country, and that will be our 3D base cuboid. ठीक है, तो ये होगा cuboid, जो अभी हमने इसका cube देखा था, जो cube हमने देखा था यहाँ पे, उसका respective cuboid ये होगा. ये आ गया समझ में सबको? Whether this cuboid representation clear or not? No sir. What point is difficult? Ask. So what's the difference between apex and base? Apex and base में पहले ही class में. Yeah, because in apex all of them are all the products are the product, date and country are all in. But in base, product, date, country are, but all are here. What's the difference between apex and base? Hello. Yeah. So he has asked that apex and base, actually they are C. In apex, we are not considering dimension at all, right? Zero dimension. And in the base, we are considering all the dimension together. ठीक है, तीनों dimension हम consider कर रहे हैं. जब हम उसका dimensional point of view से consider ही नहीं कर रहे हैं, तब वो हो जाएगा आपका apex, जो zero dimension है. जब हम उन तीन dimension का, जैसे इस cuboid का कोई भी एक को हम तीनों के जरिए देख रहे हैं, date, country, product, then that will be become our 3D, okay, best cuboid. और यहाँ पे questions क्या आते हैं मैं आपको बताता हूँ. ऐसा एक cube दे दिया रहेगा, आपको दे दिया जाएगा एक cube. Then you will be asked to form or frame the respective cuboid. ये question बहुत ही ज़्यादा simple था, क्योंकि आपका क्या है, zero dimension और n dimension के बीच बहुत difference है. आप जीरो डायमेंशन में कंसीडर कर रहे हो, मतलब आप अपने डाटा पॉइंट्स को कोई डायमेंशन कंसीडर नहीं कर रहे हो, उसके अकॉर्डिंग आप देख रहे हो. बट मल्टी डायमेंशन में जब कंसीडर करोगे, क्या होगा, आपका डाटा का रिफाइनमेंट होगा. आप डिफरेंट डायमेंशन कंसीडर करके उस डाटा को देख रहे हो, सो दैट इज द बिग डिफरेंस. बट यहाँ पे क्वेश्चन क्या आएगा, आपको एक क्यूब दे दिया जाएगा और उस क्यूब का रेस्पेक्टिव क्यूब पॉइंट आपको बनाना होगा. मे बी आई विल ऑल्सो गिव यू ए क्वेश्चन लाइक दैट एंड यू नीड टू फॉर्म द क्यूब पॉइंट. I hope you can do that. Okay. Can I move ahead? Yes, sir. राजू, जोयता, कश्यपी, अंकित, दिव्य, क्या मैं आगे बढ़ सकता हूँ? कोई रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा है मुझे. सर. यस सर. यस सर. नाउ ओ एल ए पी, ऑनलाइन
analytical processing server. So of course, OLAP is based on the multidimensional data model. It allows managers, analysts to get an insight of the information for fast, consistent, and interactive access to the information. Of course, आपके पास जो data है, उस data को आप क्या कर रहे हो? Process कर रहे हो, ठीक है? वो process करने के अलग-अलग tools हैं. So OLAP is one of them. Now OLAP is attached to that multi-dimensional data model. जो अभी हमने cube पढ़ा, cuboid पढ़ा, ठीक है? पहले आपको hierarchy के बारे में बताया, ठीक है? ये सारे चीज़ें information कैसे collect करना है, retrieve करना है, ठीक है? That is ऑनलाइन एनालिटिकल प्रोसेसिंग सर्वर. और भी ऐसा कुछ टूल्स हैं जो हम आगे जाके पढ़ेंगे, उसका डिफरेंस भी देखेंगे. तो फर्स्ट OLAP, इट अलाउज मैनेजर्स एंड एनालिसिस टू गेट एन इनसाइट ऑफ द इंफॉर्मेशन थ्रू फास्ट कंसिस्टेंट एंड इंटरैक्टिव एक्सेस टू इंफॉर्मेशन. नाउ वी मे हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ OLAP सर्वर्स बेस्ड ऑन द वे यू आर कंसिडरिंग और द बेस्ड ऑन द अप्रोच यू आर कंसिडरिंग टू रिसीव द इंफॉर्मेशन. आप रिलेशनल कंसीडर कर रहे हो तो रिलेशनल ओएलएपी. आपको ये भी पता होगा डीबीएमएस, वी हैव आरडीबीएमएस, वी हैव डीडीबीएमएस, ठीक है? तो डीडीबीएमएस मींस डिस्ट्रीब्यूटिव डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, आरडीबीएमएस मींस रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है? इसी तरह आपका क्या है, रिलेशनल ओएलएपी, आरओएलएपी, मल्टी डायमेंशनल ओएलएपी, एमओएलएपी. Then hybrid means इन दोनों को combine करके हम देख रहे हैं hybrid OLAP, specialized SQL server जो हम specially we use this for what, performing some optimized query. Now ROLAP, that is relational OLAP, these terms that you need to know. ROLAP servers are placed between relational backend server and client front end to store and manage warehouse data. OLAP uses relational DBMS, RDBMS. अब मैं बार बार एक relation relation word use कर रहा हूँ, इसका meaning क्या है in case of DBMS? Can you tell me? In simple word, what does this relation mean to you? क्योंकि यहाँ पे आपने देखा ये ROLAP server को कहाँ place किया गया है, रिलेशनल बैकएंड सर्वर और जो क्लाइंट का फ्रंट एंड टूल रहेगा जिससे आप एक्सेस कर रहे हो डाटा, ठीक है? जिससे आपको डाटा दिखाई दे रहा है. तो ये जो रिलेशन है, ठीक है, ये क्या है? सर डीबीएमएस में हम लोग का जो रिलेशन हुआ था सर, आरडीबीएमएस में एक टेबल का दूसरे टेबल से क्या रिलेशन है सर, वो डिपेंड करता है. एक प्राइमरी की दूसरे टेबल का फॉरेन की हम लोग सेट करते थे रिलेशन करने के लिए. वेरी गुड. एक्चुअली जो रिलेशन का सिंपल वर्ड मीनिंग है वो है टेबल. हमेशा याद रखना, जब हम टेबल बेस्ड डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम यूज कर रहे हैं उसका मीनिंग क्या है, रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम. उस टेबल्स को आप रिलेट कर रहे हो, उसके लिए आप क्या कर रहे हो, रेफरेंशियल इंटीग्रिटी यूज कर रहे हो, जैसे आपने कहा फॉरेन की यूज कर रहे हो, ठीक है? ओवरऑल हम क्या यूज कर रहे हैं यहाँ पे, टेबल बेस्ड स्ट्रक्चर्स, राइट? देन वी हैव ये तो आपको समझ में आ गया. सेकेंड वी हैव MOLAP, दैट इज व्हाट, मल्टी डायमेंशनल OLAP, एंड दिस यूजेस एरे बेस्ड मल्टी डायमेंशनल स्टोरेज इंजिन फॉर मल्टी डायमेंशनल व्यूज ऑफ द डाटा. विद मल्टी डायमेंशनल डाटा स्टोर्स द स्टोरेज यूटिलाइजेशन मे बी लो इफ द डाटा सेट इज स्पार्स. देयरफॉर मेनी MOLAP सर्वर्स यूज टू लेवल ऑफ डाटा स्टोरेज रिप्रेजेंटेशन टू हैंडल डेंस एंड स्पार्स डाटा सेट. अब यहाँ पे कुछ कुछ टर्म्स जो यूज कर रहा हूँ, आई होप दैट मे बी डिफिकल्ट फॉर यू टू अंडरस्टैंड दिस. लेट्स डिस्कस दैट टर्म वन बाय वन. सो आई होप दिस डेटा सेट कॉन्सेप्ट, आई थिंक दैट आई हैव ऑलरेडी डिस्कस, दैट इज क्लियर टू यू. अब जब हम डेटा सेट की बात करते हैं, ठीक है, तो एक वर्ड कभी कभी हम यूज करते हैं, स्पार्स. अब ये स्पार्स का मीनिंग क्या है, कभी कोई भी सुना है इसके बारे में, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्पार्स? SPARSE, स्पार्स. बिकॉज इन MOLAP वी आर यूजिंग एरे बेस्ड मल्टी डायमेंशनल स्टोरेज इंजिन फॉर मल्टी डायमेंशनल व्यूज ऑफ द डाटा. MOLAP इज कंसीडर्ड
doing what? Multidimensional view of data. But यहाँ पे क्या होगा, अगर आपका डेटा सेट में डेटा पॉइंट्स पार्स होगा, then we will face difficulty to have a multidimensional view of those data. So I want to know, what does this sparse word mean to you? Sparse data set का मतलब क्या होता है? Please, if you can. Simply, frankly, बता दो कि sparse के बारे में सुना है या नहीं, स्पार्स डेटा पॉइंट्स मतलब क्या होगा, ठीक है, ये बता दो मुझे बस. नो सर. ओके, एक रेस्पॉन्स मिला मुझे, बाकी का क्या है? Anyone else? या मैं ये मान लूँ कि सभी लोगों ने सुना है. I hope if you know, if you don't give response, then I'll assume that all of you know about the sparse data set. Sir, please explain. Sir, don't know. Thank you. So data sets means collection of data points. मैं suppose 10 डाटा पॉइंट्स कंसीडर किया हूँ यहाँ पे. जैसा एग्जांपल मैंने आपको आई थिंक ये मैं समझाया था, कौन सा क्लास में समझाया था डाटा सेट्स के बारे में भूल गया मैं, पैटर्न रिकॉग्निशन में होगा शायद डाटा सेट्स बताया था, जो भी हो. आई होप यू गाइस, सम ऑफ यू गाइस आर फ्रॉम द पीआर क्लास, राइट? जयता, कश्यपी, अंकित, तुम लोग के यू आर फ्रॉम पीआर क्लास ना? यस सर. यस सर, डेटा सेट के बारे में बताया था शायद. हाँ सर, बताया. ओके, सो द सेम एग्जांपल आई एम गोइंग टू गिव इट हियर. सपोज 10 डेटा पॉइंट्स आई एम कंसीडरिंग, ठीक है राजू, सुनना अच्छे से, ठीक है? सो 1, 2, 3, सपोज 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 डेटा पॉइंट्स आई एम कंसीडरिंग. अब ये है क्या, ये डेंस टाइप का है, मतलब बहुत सारे डेटा पॉइंट्स एक जगह पे है, ठीक है, बट इसको लोकेट करने के लिए हमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा. समझ में आ रहा है राजू? अच्छे से सुनना, ठीक है? जैसे मैंने 10 डाटा पॉइंट्स कंसीडर किया और 1 से लेकर 10 है उसका वैल्यू. सपोज आप कुछ भी ले सकते हो, आपने लिया सपोज 100, 110, 120, अप टू 200. क्या इसको लोकेट करने में कुछ प्रॉब्लम जाएगा आपको? Have you faced, or are you going to face any difficulty or problem to look or plot those data points? आपको plot करने के लिए मैंने बोल दिया. Plot मतलब समझते हो ना, कि suppose x-axis हो गया, y-axis हो गया, उस data points को plot करो, ठीक है? और उसका value मैंने दिया 1 से 10, या तो आप consider करो 110, 120 से लेके 200. क्या कोई difficulty आएगा इसको locate करने में, plot करने में? Please give response. एक बार सोचो और मुझे बताओ, कुछ problem face करोगे? सर, डाटा क्या एकदम कंटिन्यूस मैनर में है क्या सर? हाँ, मैं अभी इस एग्जांपल में कंटिन्यूस मैनर में कंसीडर कर रहा हूँ, ठीक है? ठीक है, फॉर दिस एग्जांपल मैं ये कंसीडर कर रहा हूँ. आपको दिया हूँ क्या, 1, 2, 3, 4 से लेके 10 तक, ठीक है? और आपको मैंने बोल दिया प्लॉट करो, तो कुछ प्रॉब्लम आएगा इसमें? सर नहीं आएगा, प्लॉट करने पर नहीं आएगा ना. Thank you, Radu. I think you have at least thought and you have give the response after thinking it. So, if I give you 1,000, 550, 5 lakhs, 600, 295, minus 0.5, you tell me. Now, you tell me. If I ask you to this data, हाँ, आउटलायर्स आ जाएगा और साथ में ये प्लॉट करने में भी आपको थोड़ा सा डिफिकल्टी होगा इन कंपैरिजन टू जो पहला डेटा सेट लिया था मैंने, राइट? यस और नो? इसका मतलब ये है, कभी कभी आपका डेटा पॉइंट ऐसा होगा कि ये तो मैं सिर्फ 10 डेटा पॉइंट कंसीडर किया हूँ, ठीक है, मैंने सपोज 1000 डेटा पॉइंट्स कंसीडर
कर लिया, वो थाउजेंड डेटा पॉइंट्स का वैल्यू ऐसा है, कहीं कहीं पे भी है स्पार्स, कहीं पे भी यहाँ पे भी है एक डाटा, और सपोज एक हंड्रेड में है और दूसरा आपको मिल रहा है लाख में, और तीसरा आपको मिल रहा है माइनस के केस में, कुछ भी कुछ हो रहा है वहाँ पे डाटा पॉइंट्स के साथ। मतलब ये है डाटा साइट डाटा से पॉइंट जो है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं हो रहा है, और वो क्या हो रहा है अलग अलग वैल्यू उसका प्रेडिक्ट हो रहा है, मतलब डेपिक हो रहा है, और इसके कारण आपको प्लॉट करने में यू मे फेस सम डिफिकल्टी, एंड दैट इज व्हाट आई मीन बाय स्पार्स। आप क्या समझ में आ गया? आर यू गेटिंग मी? यस सर। यस सर। आप जब ये इस टाइप का डेटा पॉइंट्स आपको वैल्यू मिल जाएगा, खुद ही सोचो इसका अगर मल्टी डायमेंशनल व्यू करने जाओगे तो डिफिकल्टी फेस होगा कि नहीं, क्योंकि यहाँ डेटा पॉइंट्स ना यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट नहीं है, और यहाँ पे कहीं कहीं पे भी वो डेटा पॉइंट्स हो रहा है, डेंस भी नहीं हो रहा है। सपोज डेंस मतलब क्या, एक ही जगह पे एक, आप यू नो पॉपुलेशन बाय डेंसिटी ऐसा भी हम बोलते हैं, डेंस मतलब आप एक एरिया में कंसीडर कर रहे हो, एक एरिया मतलब आप जब प्लॉटिंग की बात करोगे तो सपोज वन सेंटीमीटर और फाइव सेंटीमीटर लाइक दैट, और जो भी आप इंटरवल कंसीडर कर रहे हो सपोज जीरो टू हंड्रेड इंटरवल कंसीडर किया, हंड्रेड टू टू हंड्रेड इंटरवल कंसीडर किया, ठीक है। यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा, यहाँ पे कहीं कहीं पे भी डाटा पॉइंट्स है स्पार्सली डिस्ट्रीब्यूट है, तो ये सारे में आपको क्या होगा उसका मल्टी डायमेंशन व्यू करने में यू विल फेस सम प्रॉब्लम। तो इसीलिए आपको अलग से डाटा स्टोरेज रिप्रेजेंटेशन करना पड़ेगा व्हेन दिस टाइप ऑफ डाटा सेट यू विल फेस, दैट इज व्हाट MOLAP। यहां पे वी आर यूजिंग एरे मल्टी डायमेंशनल स्टोरेज इंजिन फॉर मल्टी डायमेंशनल व्यूज ऑफ डाटा। और क्यों हम यूज कर रहे हैं एरे बेस्ड मल्टी डायमेंशनल स्टोरेज पॉइंट, क्योंकि डाटा पॉइंट्स कहीं कहीं पर भी हो सकता है, so we better we need to store them in different array, so that is MOLAP. We have seen ROLAP and MOLAP. Now merge them. Suppose in some cases you are using both of them, then that will become your hybrid OLAP. So means to say that hybrid OLAP is a combination of both ROLAP and MOLAP. So obviously, जब दोनों का एडवांटेजेस कुछ कंबाइन कर दोगे तो क्या होगा, मल्टीपल डायमेंशनल में आप मल्टीपल एरे स्टोरेज रिप्रेजेंटेशन कर रहे हो, ये बेनिफिट आपको मिल रहा है। और ROLAP में आपका टेबुलर स्ट्रक्चर है, ठीक है, जहाँ से आप डाटा एक्सेस कर रहे हो, सो दोनों का बेनिफिट आ जाएगा, तो क्या होगा, इट ऑफर्स हायर स्केलेबिलिटी ऑफ ROLAP एंड फास्टर कंपटीशन ऑफ MOLAP। सो HOLAP दैट इज हाइब्रिड OLAP servers allow to store the large data volumes of detailed information, and the data aggregations are stored separately in MOLAP store. Then we have specialized SQL server, and this server provides advanced query language and query processing support for SQL queries over star and snowflake schemas in a read-only environment. I already told you that in maximum cases we use only star schemas. Okay, Snowflake, याद है आपको? Can you recall Snowflake? Yes, sir. Snowflake, याद है या भूल गए? तो याद है. याद है. ठीक है. Snowflake क्या था? Star का था. Star का एक modification था. Right? Yes, sir. तो वहां से क्वेरीज के लिए मैं अगर आपको बोलूं, इफ आई डू सम क्वेरी, ओके, सम क्वेरीज प्रोसेसिंग इज गोइंग ऑन द स्टार स्कीमा एंड स्नोफ्लेक स्कीमा, कैन यू टेल मी व्हिच वन विल बी मोर फास्टर? क्वेरी तो आप सभी लोग समझते हो, हमने DBMS में देख लिया, ADBMS में देख लिया क्वेरी मतलब क्या है, राइट? तो मैं ये बोल रहा हूँ स्टार स्कीमा और स्नोफ्लेक स्कीमा query processing star schema mein fast hoga, star schema mein fast hoga ya snowflake mein fast hoga? Star schema. Your voice is breaking, please repeat. Okay, I have kept this question as a homework for you.
ठीक है, अभी ये क्वेश्चन जो है आप लोग लिख लो ये क्वेश्चन. ओके, दिस क्वेश्चन यू नीड टू आंसर फॉर कमेंट. इफ वी परफॉर्म क्वेरी प्रोसेसिंग ओवर स्टार स्कीमा एंड स्नोफ्लेक स्कीमा, व्हिच वन विल बी फास्टर, स्टार और स्नोफ्लेक? क्वेश्चन समझ में आ गया? हाँ सर. सर स्टार स्कीमा में होगा क्वेरी प्रोसेसिंग फास्ट. ठीक है, ये एक बार ठीक है, आपने आंसर दिया, थैंक यू. बट ये आंसर आई वांट ऑल ऑफ यू टू थिंक एंड एटलीस्ट गो थ्रू वंस रिगार्डिंग स्टार एंड स्नोफ्लेक, उसके बाद मुझे ये आंसर सही है. ठीक है, ये मैं उसके बाद आप लोग का रेस्पॉन्सेस देखूंगा एंड आफ्टर दैट आई विल डिसाइड. एंड नेक्स्ट क्वेश्चन दैट आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू गो थ्रू दैट इज the data cube. Okay, data cube in a data warehouse, you will just simply define it. And what is the advantages of using this data cube? ठीक है? Yes sir. Clear? ठीक है, yes is देख लेना. Okay. So with this I'm going to end today's lecture. And today is already 7. We will need the last month's attendance percentage. I'll talk to Raju after this lecture. Okay, Raju? Yes, sir. Okay, thank you.